अथ योग अनुशासनम्। बड़ी बात, जिनको बहुत ज्यादा छींकें आती हैं या आ रही हैं, उन्हें क्या करना चाहिए? उन्हें यह थायराइड का पॉइंट, ये वाला पॉइंट, थायराइड का पॉइंट दबाना चाहिए। थायराइड के पॉइंट से यह आपको लगता है कि थायराइड तो ये है, परंतु इसके नीचे यह लंग्स का पॉइंट भी है। दूसरा यह पॉइंट, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, दूसरे और तीसरे के बीच में यह जो पॉइंट है, ये पॉइंट चेस्ट का पॉइंट है। और जिनको एलर्जी बहुत ज़्यादा होती है, आजकल एलर्जी बहुत ज़्यादा होती है, तो उनको ऐसे रगड़ना चाहिए नखूनों से। मुझे क्योंकि एक्यूपंक्चर करने का भी अवसर मिला, एक्यूपंक्चर में यह अपने नखून से अपने उंगलियों के टिप्स को यदि हम रगड़ते हैं तो हम पाते हैं कि इस ऐसे रगड़ने से ऊर्जा का स्रोत पैदा हो जाता है। और लगातार यदि इस प्रकार हम घर्षण करते हैं, रबिंग करते हैं, तो एक्स्ट्रा एनर्जी क्रिएट हो जाती है और इमीडिएटली आपको एलर्जी से मुक्त करती है। जिनको बहुत ज़्यादा नीचे आती हैं या आ रही हैं, उन्हें भाप लेनी चाहिए दिव्य धारा डालकर, या तुलसी के पत्तों का रस लेकर उससे भाप ले लेनी चाहिए। दिव्य धारा सबसे अच्छा है। दिव्य धारा ड्रॉप 2-3 ड्रॉप्स डालिए, कपड़ा लीजिए, एक भगोने में पानी तेज गर्म कर लीजिए और उसकी भाप अंदर लंबा लेना, लंबा छोड़ना। क्या है कि शरीर की प्रकृति है कि शरीर में कुछ चीज गलत आ गई, नेचुरल फ्लो को यदि कोई चीज बाधित करेगी तो उसको उठाकर बाहर फेंकने का स्वभाव बन जाता है। शरीर उसको बाहर फेंकने का प्रयास करता है, तो उसमें क्या लाभ करेगा? तो उसमें लाभ करेगा आपका कि आपकी या तो नेति करें, जल नेति करें, सूत्र नेति करें, या फिर आप भाप लें।